तो जय श्री राम दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। हमारे YouTube चैनल में आपका सबका स्वागत। और हम आ चुके हैं एक नई वीडियो। हम बता रहे हैं आज की बिना साइलेंसर, मतलब कि इसके बिना देख रहा ना ये इसके बिना ट्रैक्टर की आवाज़ कैसी आएगी, जो आपको बताएंगे। तो बने रहिए हमारे वीडियो में और गाइस एंड तक ज़रूर देखें। और गाइस वीडियो बिना साइलेंसर की आवाज़ कैसी आती है। तो गाइस खोल लेते हैं साइलेंसर को। और पहले बता दूं कि गाइस इसको चाबी यहाँ रखी है गाइस, मतलब कि साइलेंसर अगर है तो आवाज़ कैसी आती है आप सुनिएगा। स्टार्ट नोटल कर दिया है हमने, ये हो चुका है नोटल। और गाइस करते हैं हम स्टार्ट। ये देखिए गाइस, सुन लीजिएगा कैसी आ रही है, ठीक है। देख लो कैसी आवाज़ आ रही है बिना साइलेंसर के। और गाइस अब हम इसको साइलेंसर को इसको खोलेंगे तो देखते हैं कि आवाज़ कैसी आती है। ओके गाइस, तो अभी ट्रैक्टर को बंद कर देते हैं। तो गाइस हम इसके साइलेंसर को खोल देते हैं, देखते हैं कि आवाज़ कैसी आती है। साइलेंसर मतलब इससे फोल्डिंग वाला सिस्टम आता है, तो यहाँ पर लगा सकते हैं। तो गाइस हमने इसका साइलेंसर खोल दिया है। और गाइस ये देखो अंदर से ऐसा है, और ये कुछ ऐसा है कि हम महिंद्रा लिख रहे और कुछ ना है। और गाइस अब देखते हैं, ट्रैक्टर को स्टार्ट करते हैं। ट्रैक्टर को स्टार्ट। नोटल कर दिया है, कर दें पक्का। ओके देखिए गाइस, आवाज़ सुनिए गाइस, मजा आया। लो देखो गाइस, देखो अगर गाइस किसी ने महिंद्रा 475 की आवाज़ बिना साइलेंसर नहीं सुनी हो ना, तो गाइस सुनो, देख लिया जैसे बुलेट की आवाज़ आ रही है। सॉरी गाली बक रहा हूँ, पर देखिए गाइस बहुत सुंदर आवाज़ लगती है मुझे। तो आपका पता नहीं, अगर आपको भी अगर पसंद हो इसकी आवाज़ तो आप कमेंट करना और बताना कि किस किस भाइयों को पसंद है इसकी आवाज़। ये देखिए गाइस जोरदार बैंड, जोरदार। तो गाइस देख लो, ये ऐसा हमारा ट्रैक्टर है 475। ये है हमारा 475। और गाइस ये है आवाज़ दे, सुन लिए। ओके गाइस, तो हम हमारे घोड़े को बंद कर देते हैं। ये हो गया बंद। और वापस से लगा दे साइलेंसर, जोर से बोल। हाँ। ओके तो गाइस ये हमने बिठाया साइलेंसर और ये लगा दिया। ये हो गया इसमें फिट, होगा फिट। तो गाइस अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक करना, कमेंट करना और शेयर करना। और ज़्यादा से ज़्यादा आप भी क्या कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, जय श्री राम।